अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं वलीद गुल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल साथी। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था इंजन खोलकर कि इसकी दूसरी गियर की गिरारी में आवाज़ था, अभी हम इसकी फिटिंग के बारे में आपको बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, हम फिटिंग शुरू करते हैं। ये गिरारी ये जो गिरारी है, ये दूसरे गियर की गिरारी हमने इसमें दूसरी लगा दी। ये इसमें एक दंता इसका टूटा हुआ था, इसके बाद हम इसका एक वाशर और एक गिरारी लगाएंगे, फिर इसमें एक वाशर लगाएंगे और ये एक गिरारी। तो ये हमारा काउंटर शाफ्ट कंप्लीट हो गया। उसके बाद हम मेन शाफ्ट की फिटिंग करेंगे, एक छोटी वाशर, एक गिरारी, फिर हम इसको गियर ड्रम में फिट करेंगे। ये गियर ड्रम में ये दो फिंगर, एक फिंगर हम काउंटर शाफ्ट में लगाएंगे और दूसरा मेन शाफ्ट में। ये हम इसमें फिट करके इसमें दो वाशरें लगाएंगे बेरिंग वाली साइड पर, एक मेन शाफ्ट में लगेगी वाशर और एक काउंटर शाफ्ट में। ये वाशर फिट करके ये अभी हम इसको पीस में बिठा देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल बआसानी और आराम से बैठ गया है। इसमें चेक करना है और ये बिठाकर इस तरह आपने इसको घुमाकर चेक करना है, इसको न्यूट्रल करके। ये गियर ड्रम आप हल्का सा घुमाएंगे तो ये न्यूट्रल हो जाएगा। और इसके बाद हम ये क्रेन शाफ्ट को और गिरारियों को अच्छी तरह से ऑयल दे देंगे और इसके बाद हम इसका किक शाफ्ट फिट करेंगे। तो ये हमने गिरारियों को ऑयल दे दिया है अच्छी तरीके से और अब हम इसमें एक किक शाफ्ट में दोस्तों ये आपको ये वाशर नज़र आ रही है। कहीं ये वाशर इसमें ना हो, इंजन आप फिट कर दें तो गाड़ी स्टार्ट करने के बाद ये किक में आपसे किर की आवाज़ आएगी आपको। और इसके बाद पीस चेक कर लेना कहीं से कटा हुआ ना हो। अगर कटा हुआ हो तो आपने UHU सिलिकॉन वगैरह का इस्तेमाल कर लेना है। अगर सही है, साफ़ सुथरी है, तो आपने हल्की सी ग्रीस या ऑयल लगा देना इस पर। और ये पीस में आपने ये सेंटर बुश लगा देने, इसको बुगली भी कहा जा सकता है और इसको कुछ लोग डावल भी कहते हैं। ये डावल बिठाकर आपने इसमें पैकिंग लगानी है। ये डावल भी इसमें बहुत ज़रूरी है। अगर ये क्योंकि ये बोल्ट से इसके पीस सही तरह से फिट नहीं होते हैं, इसमें प्ले होती है। ये बुश से ये होता है कि अगर ये आपकी गाड़ी 60-70 की स्पीड में चली जाए तो इसका ये सारा सिस्टम जो है डिस्टर्ब हो जाता है। ये लगाकर आपने पीस बिठा दें। ये पीस में जो आपको हम ये बेरिंग नज़र आ रहा है, इसको हमने ऑयल दे दिया है। आपने इसको ऑयल लगाना है इसमें बेरिंगों में और इसको आपने चेक कर लेना कि बेरिंग भी सही हो। कहीं बेरिंग ख़राब हो तो यही नहीं लगाना है, आपने बेरिंग नहीं लगा देने। पीस बिठाकर आपने ऑयल पंप की गिरारी को घुमाना है, अच्छी तरह से चेक कर देने कि ऑयल की गिरारी थ्रू हो और ये पीस भी सही तरह से बैठ जाए आपका। ये बिठाकर आपने ये इसके लंबे वाले जो बोल्ट हैं 4, ये आपने नीचे की साइड पे लगा देने और ये दूसरी इस तरफ आपने लगा दें बड़े। और ये छोटा वाला बोल्ट जो है आपने इंजन एक्सल जहाँ लगता है इसके बराबर में सबसे छोटा बोल्ट आपने यहाँ लगा देना है और इन बोल्टों को आपने अच्छी तरह से टाइट कर देना है। और दोस्तों, आपने इसके ये बोल्टों की सारी चूड़ियाँ अच्छी तरह से चेक कर लेनी। कोई चूड़ी इसमें ख़राब हो तो आपने इसका बुश पहले से ही लगवा देना, क्योंकि ये बाद में फिर नहीं लगता है जब आप इंजन खोलोगे इस तरह। ये तो नई गाड़ी थी, इसकी ते भी सही हमने चेक कर लिए थे पहले। तो दोस्तों, ये इसके बाद ये हमने इसके बोल्ट टाइट कर दिए, फिट कर दिया है ये इंजन। इसके बाद आपने ये गियर ड्रम का ये एक वाशर और बोल्ट लगा देना है। इसके ये कट का आपने ध्यान देना है। ये वाशर में जो पिन है, एक गियर ड्रम में इसके लिए कट बना हुआ है, इसमें आपने बिठाकर बोल्ट को टाइट कर देना है। इसके बाद इसमें ये न्यूट्रल स्विच आपने फिट कर देना है। इसको आपने
ये रिंग का ध्यान दे देना, ये रिंग सही हो, कटी हुई ना हो कहीं से, वरना यहाँ से आपका ऑयल लीक हो सकता है। और इसके बाद हम इसका ये एयर पाइप लगा देते हैं। ये इसमें एयर का पाइप लगा हुआ है, इसको भी आपने चेक करना है कि कहीं से बंद ना हो, बिल्कुल सही हो। ये अगर ये बंद हो तो आपकी ऑयल सील बार बार ख़राब होती रहेगी, ऑयल लीक होता रहेगा आपका, इसका ध्यान आपने देना है। और इसके बाद हम आपको बताते हैं ये किक की सेटिंग आप करेंगे। इसका ये किक को जो है आपने दाहिनी तरफ घुमा देना है। ये किक का स्प्रिंग दोस्तों, आपने ये किक का स्प्रिंग अच्छी तरह से चेक कर लेना है। इसको हल्का सा खोल के इस तरह, कहीं बीच से हल्का फुल्का कटा हुआ हो तो यह बाद में टूट कर आपको मसला बना सकता है। ये आपने इसी वक्त चेक कर लेने, अगर ख़राब हो तो आपने इसको दूसरा नया लगा देना है, अगर सही है तो इसी तरह आप इसको लगा दें। इनको बैठाकर आप एक नज़र चेक कर लें। किक लगा कर इस तरह इसमें हल्की सी प्ले होनी चाहिए, ताकि आप मेन शाफ्ट को घुमाओगे तो ये इस तरह इसकी आवाज़ आएगी। आप किक को हल्का सा दबाओगे, दबाने के बाद आवाज़ आए सही, डायरेक्ट नहीं आनी चाहिए इसकी आवाज़। इस तरह ये हम लगा कर चेक करेंगे आप इसको तो ओके है। इसके बाद आपने इसका लॉक लगा देना है। इसका लॉक लगाने के बाद आपने इसका गियर शाफ्ट लगाना है। गियर शाफ्ट को आपने अच्छी तरह से ऑयल दे देना है, और गियर शाफ्ट में एक छोटा सा जो ये स्प्रिंग लगा हुआ है, इसको भी आपने ध्यान देना है, इसको चेक करना है आपने, ये कहीं से कमज़ोर ना हो, ये आपने चेक करना है। अगर ये इसका कहीं ख़राब हो तो दूसरा स्प्रिंग आपने लगा देना है, क्योंकि इसकी वजह से फिर गियर डलने और निकलने में ये मसला करेगा फिर, अगर ये ख़राब हो तो। इसके बाद हमने गियर शाफ्ट के बाद आपने इसको हाकी पट्टी लगा देनी है। ये हाकी पट्टी में एक स्प्रिंग और एक 10 नंबर का बोर्ड लगेगा कट वाला, इसमें हल्का सा कट बना हुआ होगा ये स्प्रिंग के लिए, ताकि ये स्प्रिंग ज़्यादा दबे ना, ताकि पट्टी में चाल ख़त्म ना हो, पट्टी ऊपर नीचे होती रहे। तो ये बोल्ट को भी आपने अच्छी तरह से टाइट कर देना है दोस्तों। बोल्ट टाइट करने के बाद आपने ये कुशन गिरारी को चेक कर लेना है, कहीं इसका कोई बुश वुश कटा हुआ ना हो, और फिर आपने इसमें कुशन गिरारी बिठाकर कुशन गिरारी का एक लॉक लगा देना है। और इसके बाद जो है दोस्तों, आपने ये क्रेन शाफ्ट में एक छोटा बुश लगेगा, एक बुश लगा देनी है। ये बुश क्लच बक्से के लिए है, क्लच बक्से को हल्का सा ऊपर रखने के लिए, ताकि क्लच बक्सा कुशन गिरारी के साथ आपस में टकराए ना। ये लगाकर आपने क्लच बक्से का बुश वगैरह चेक कर लेना है। बुश को अच्छी तरह से ऑयल देकर इसमें आपने क्लच बक्सा बिठा देना है। क्रेन शाफ्ट में क्लच बक्सा बिठाकर इसमें आप एक लॉक वाली वाशर लगाएंगे, एक और वाशर लगाएंगे, और उसके बाद आप नट लगाकर टाइट करेंगे इसको अच्छी तरह से। नट टाइट करेंगे। वैसे तो इसकी हमारे पास इसकी ये अपनी गोटी पाना है, अगर कहीं आपके पास गोटी पाना ना हो तो पेचकस और हथौड़ी की मदद से या चीनी और हथौड़ी की मदद से आप इसको खोल भी सकते हैं और टाइट भी कर सकते हैं। तो आपने इसको अच्छी तरह से टाइट करके इसका ये लॉक जो वाशर हमने इसमें लॉक वाशर लगाया है, इसकी पिनों को आपने नट की तरफ दबा देने हैं, ताकि नट इसका खुले नहीं या ढीला ना हो इसका नट। ये लगाकर आपने इसके हल्का सा घुमा के चेक कर देना है, और फिर आपने इसको ये जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, हमने इसकी ये लॉक पट्टी को जाम कर दिया है नट की तरफ, ताकि ये ढीला ना हो। इसके बाद दोस्तों, आपने इसका ये क्लच बक्स का टापा लगा देना है 4 स्क्रू वाला। इसमें 4 स्क्रू आप टाइट करेंगे अच्छी तरह से, और 4 स्क्रू टाइट करने के बाद आपने इसमें क्लच बेरिंग को चेक कर लेना है। बेरिंग आपका कहीं ख़राब हो या हल्का सा चाल हो उसमें, या घुमाते वक्त वो पस रहा हो हल्का फुल्का, तो ये आपने चेंज कर देना है। अगर बिल्कुल सही है तो
क्लच बेरिंग को आपने ऑयल दे देना है और इसी में लगा देना है। क्लच बेरिंग लगाने के बाद आपने इसमें ऑयल थ्रू लगाना है, कहीं से कटा हुआ ना हो। और इसके ये स्प्रिंग वाली साइड जो है ये आपने इसके अंदर ले आनी है, ये बड़ी वाली बुकली के, ताकि ये क्लच आपका सही काम करे। इस तरह आपने इस पीस के फेस को भी चेक कर लेना है। अगर फेस सही है तो हल्का हल्का ऑयल और ग्रीस लगा देना है। और इसके भी आपने 2 डावल, एक ऊपर और एक नीचे लगा देने हैं। और क्लच कवर के जो है क्लच में आपने चेक कर लेना है क्लच हथौड़ा, अगर ये भी कटा हुआ ना हो ये आपने चेक कर लेना है। और मूव सही ऊपर नीचे मूव हो रहा हो तो यही लगा देना है। अगर कटा हुआ हो, पसरा हो तो आपने दूसरा लगा देना इसमें। इसके बाद क्लच कवर आपने लगा देने, इसको फिट कर देने। और क्लच कवर में भी आपने इसके 8 बोल्ट लगाने हैं। ये 3 बड़े बोल्ट हैं, ये आपने ऊपर की साइड पे लगा देने हैं। 2 सबसे बड़े बोल्ट ऊपर लगेंगे दाहिनी तरफ, और एक लंबा बोल्ट दाहिनी तरफ नीचे लगेगा। और बाकी जो है वो सारे एक जैसे बोल्ट हैं, आप वो कहीं भी लगा सकते हैं। 5 बोल्ट आपने दूसरी साइड पर लगाने हैं। और इन बोल्टों को भी आपने अच्छी तरह से टाइट कर देना है। ये बोल्ट लगाने के बाद, टाइट करने के बाद हम ये सिलेंडर, इसका तो हेड सिलेंडर वैसे सही था तो हम इसको इसी तरह फिट करेंगे। और हेड सिलेंडर के हवाले से हमने अलग से वीडियो बनाई हुई है, वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब हम इसका हेड सिलेंडर फिट करके ये आपने इसके भी फेस को चेक कर लेना है। फेस के बाद आपने ऑयल या ग्रीस लगाकर इसको आपने पैकिंग लगानी है और एक रबड़ की रिंग लगानी है। रिंग के बाद आपने पिस्टन को हल्का सा ऑयल दे देना है और क्रेन शाफ्ट की रॉड को भी ऑयल दे देना है। और इसके बाद हम हेड सिलेंडर फिट करेंगे, इसमें लाएंगे। यहाँ हेड सिलेंडर को बिठाने के लिए आपने यहाँ सेंटर पे ले आने क्रेन शाफ्ट की रॉड को, इसके पिन को बिठा देने हैं। आपने पिन को बिठाने के बाद इसमें एक लॉक लगाएंगे आप, जैसा हम आपको अभी लगा कर दिखाते हैं इस तरह आपने इसमें एक लॉक लगा देना है। तो दोस्तों इसका ये लॉक आपने लगा देना है। इस तरह लॉक लगाकर सिलेंडर को आपने हल्का सा, पिस्टन को आपने सिलेंडर में हल्का सा बिठा देना है। और रूलर रबड़, ये टाइमिंग चेन में आपने इसकी रूलर रबड़ सिलेंडर में बिठाकर एक 10 नंबर का बोल्ट आपने लगा देना है। ये टाइमिंग चेन जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने पिस्टन को हल्का सा बिठाकर ये रूलर रबड़ सिलेंडर में बिठा दिया है। अब इसमें एक 10 नंबर का बोल्ट हम लगा देते हैं हल्का सा, और उसके बाद हम सिलेंडर को पूरी तरीके से बिठा देते हैं। टाइमिंग चेन को हम इसके अंदर करेंगे हल्का सा, ये हमने सिलेंडर, और हम इस अभी आपने इसके एक 10 नंबर का बोल्ट सिलेंडर में लगा देना है। हल्का सा हाथ में, टाइट नहीं करना है इसको, हाथ से सिर्फ लगा देना है। इसके बाद आपने टॉप कवर में 4 वाशल और 4 नट लगा देने हैं। इसको भी टाइट नहीं करना है अपना, पहले आपने इसका टाइमिंग गिरारी और टाइमिंग चेन बिठा देना है। उसके बाद आपने ये चारों बोल्ट टाइट करने हैं। ये हम इसका टाइमिंग चेन निकाल लें, ये सर, ये टाइमिंग चेन को आपने यहाँ पे सेट कर लेना है। इसके बाद आपने इसमें टाइमिंग गिरारी बिठा देनी है। ये टाइमिंग गिरारी बिठाकर आपने मैग्नेट कवर का जो ये टी का निशान आ रहा है और सामने पीस में भी निशान दिए हुए हैं, यहाँ पे आपने बिल्कुल आमने सामने कर देना है इसके। और ये गिरारी में एक टिक का निशान दिया हुआ है और हेड में भी सामने इसके निशान है। ये आपने टी का निशान पीस के सामने कर देना है और ये हेड का निशान बिल्कुल, ये गिरारी का निशान हेड के निशान के सामने कर देना है। अगर इसमें हल्का सा ऊपर हो ये निशान हेड का तो कोई मसला नहीं है, लेकिन नीचे नहीं होना चाहिए, या बिल्कुल लेवल में आना चाहिए इसके सामने, या हल्का सा ऊपर, नीचे नहीं होना चाहिए। इसका ध्यान देना है आपने।
इसके बाद आपने ये 3 बोल्ट लगा देने हैं टाइमिंग गिरारी के। ये बोल्टों को लगाकर आपने तीनों बोल्ट अच्छी तरह से टाइट कर देने हैं। फिर आपने ये तीनों बोल्टों को अच्छी तरह से टाइट करके आपने टाइमिंग कवर, इसको गोल कवर भी कह सकते हैं, टाइमिंग कवर भी कह सकते हैं, इसके फेस को भी आपने चेक कर लेना है। अगर साफ़ सुथरा है तो बस इसको भी ऑयल या ग्रीस लगाकर पैकिंग लगा के आपने लगा देने हैं। जो इसका ये कट का निशान आपको नज़र आ रहा होगा, हेड में भी 2 कट के निशान बने हुए, इसके बीच में लाकर आपने इसको बिठा देना है। और 10 नंबर का ये लंबा बोल्ट इसमें उस तरफ से आपने बिठाकर टाइट कर देना है। ये टाइट करने के बाद आपने टॉप कवर के चारों नट अच्छी तरह से टाइट कर देने हैं। टॉप कवर के चारों नट जब आप अच्छी तरह से टाइट करेंगे, फिर उसके बाद आपने रूलर रबड़ के नट भी टाइट कर देना है और हेड सिलेंडर का बोल्ट भी आपने टाइट कर देना है। ये सिलेंडर का जो 10 नंबर का बोल्ट आपको बताया था, ये भी आपने अच्छी तरह से टाइट कर देना है। तो ये टाइट करने के बाद आपका इंजन हो गया कंप्लीट। फिर कार्बोरेटर अगर आप यहीं इसका लगाना चाहें तो भी, और अगर बाइक में वहाँ फिट करना चाहें वहाँ आपने छोड़ दिया हो, बाद इसमें मिस्त्री इसको कार्बोरेटर को वहीं गाड़ी में छोड़ देते हैं या कुछ खोल देते हैं। तो अगर आप यहाँ फिट करना चाहें तो यहाँ फिट कर दें, या तो आप बाइक में फिट कर दें। हम इसको यहीं फिट करके, तो दोस्तों हमने इसका ये कार्बोरेटर हमने टाइट कर दिया है। अभी हम आपको बाइक में बिठा कर दिखाते हैं इंजन इसमें। ये इस तरह हमने बाइक में इंजन फिट करके 2 एक्सल टाइट करेंगे। सबसे पहले एक्सल बिठाकर आपने इसमें 2 स्प्रिंग वाशर और नट लगाकर अच्छी तरह से टाइट कर देना है। ये एक्सल को भी आपने कहीं ढीला नहीं छोड़ना है, इसको आपने अच्छी तरह से टाइट करना है। अगर ये ढीला हो कहीं तो इससे भी गाड़ी वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा करने लगती है। इंजन के एक्सल टाइट करने के बाद आप इसकी बाकी वगैरह जो फिटिंग है ये कर सकते हैं। जिस तरह के आप कार्बोरेटर का स्लाइड लगा दें और पेट्रोल पाइप इसका लगा दें, साइलेंसर लगा दें, क्लच की केबल लगा दें और स्पॉकेट गिरारी फिट करके आप कड़े की जो वायरिंग है, ये कड़ी के वायरिंग दोनों साइड पे एक जैसे तार होते हैं, बस कलर वाइज आपने तार लगा देने एक दूसरे के साथ। तो दोस्तों ये हमारी इंजन की फिटिंग मुकम्मल हो चुकी है। अब हम गाड़ी स्टार्ट करके चेक करते हैं। ऑयल डालकर बस आपने गाड़ी स्टार्ट करके चेक करना है। और गाड़ी जब आप स्टार्ट करें तो ऊपर वाला टैकेट कवर खोल के आपने इसका ऑयल चेक करना है कि ऑयल पंप अच्छी तरह से ऑयल चढ़ा रहा है या नहीं। तो इसके गियर का आवाज़ चेक करेंगे, जिसके लिए हमने ये इंजन खोला था। गिरारी के लिए इसका हम चेक करेंगे इसमें। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और कमेंट करके हमें बताएं। तो इजाज़त चाहूँगा, अगली वीडियो तक मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।